بسم اللہ الرحمن الرحیم، دار ایجوکیشن کے پی ایچ ڈی ویڈیو ٹیٹوریل میں آپ سب کو خوش آمدید. آج ہم سیشن نمبر 5 کو ڈسکس کریں گے اور پی ایچ ڈی آپریٹرز پہ بات کریں گے. سب سے پہلے دیکھیں گے ایکسپلین دی یوز آف ارتھمیٹک آپریٹرز کیا ہے، لاجیکل آپریٹرز، ریلیشنل آپریٹرز، بٹ وائز آپریٹر، اسائنمنٹ آپریٹر، سٹرنگ آپریٹرز، انکریمنٹ اینڈ ڈیکریمنٹ آپریٹرز، کنڈیشنل اور ٹرنری آپریٹرز، پریسیڈنس آف آپریٹرز. جس طرح ہمیں پتا ہے کہ آل پروگرامنگ لینگویجز یوز آپریٹرز، جیسے کہ پلس، جمع، تفریق، ضرب، تقسیم، ایکول. ان ایکسپریشن کنسسٹ آف آپریٹرز اینڈ اپرینڈز، اور ایکسپریشن جو ہوتا ہے وہ کمبینیشن آف آپریٹرز اور اپرینڈز ہوتا ہے، کہ اے پلس بی از ایکول ٹو سی، کہ سی از ایکول ٹو اے پلس بی. آل دیز آر دا کمبینیشن آف آپریٹرز اینڈ اپرینڈز. آپریٹرز آر پری ڈیفائنڈ سمبل دیٹ پرفارم اسپیسیفک ایکشن ان آبجیکٹ کالڈ آپریٹر. آپریٹرز بھی آپ اپنی طور پہ نہیں بنا سکتے، یہ بنے بنائے پہلے سے لینگویج پرووائڈ کرتی ہے اور آپ کا استعمال کرنا. دی آپریٹرز آر اسائنڈ ا پریسیڈنس ویلیو دیٹ انڈیکیٹ آرڈر ان وچ دی آپریٹرز آر ایویلیویٹڈ ان این ایکسپریشن. یہ بھی پہلے سے طے ہوگا کہ جمع پہلے پرفارم ہوگا، ضرب ہوگی، تقسیم ہوگی، جس طرح آپ کے بچپن سے پڑھایا جاتا ہے. اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں کلاسیفیکیشن آف آپریٹرز کی، تو دیر آر بیسیکلی تھری ٹائپس آف آپریٹرز. ایک ہم کہتے ہیں یونری آپریٹرز. یونری آپریٹرز کون سے آپریٹرز ہوتے ہیں جن کے اندر صرف ایک اپرینڈ ہوتا ہے، اونلی ون اپرینڈ ان این ایکسپریشن. بائنری کے اندر ہمیشہ دو اپرینڈس ہوں گے اور کنڈیشنل کے اندر ہمیشہ تین اپرینڈس ہوں گے. آپ لوگ زیادہ تر واقف ہیں یونری سے، آئی پلس پلس ہو گیا، بائنری سے، لیکن ٹرنری آپ لوگوں نے کم سے کم استعمال کیا. انشاءاللہ ہم اس کو اور کوشش کریں گے کہ آپ ٹرنری کے اوپر بھی آپ کا عبور ہو جائے. ارتھمیٹک آپریٹرز، ارتھمیٹک آپریٹرز آر بائنری آپریٹرز that work only on numeric operands. If the operands are non-numeric values such as string, bool, null or resource, they are converted to their numeric equivalent before evaluating it. یہ جمع، تفریق، ضرب، تقسیم صرف numeric پہ پرفارم ہوتی ہے. arithmetic operator صرف جمع، تفریق پہ پرفارم کرے. اگر آپ نے کوئی ویلیو لی ہے جو string کی ہے تو پہلے آپ ان کی ٹائپ کو کنورٹ کروائیں گے اینڈ دین ول یوز اٹ. اب جیسے فار ایگزامپل میں ایک چھوٹا سا پروگرام کی بات کرتا ہوں، پی ایچ پی کے اندر ہے ڈالر سائن ویریبل 1 ہے 21 مائنس 4 ملٹی پلائی بائی 4. اس کا آنسر جو ہوگا وہ پہلے 16 ہوگا، 4 ملٹی پلائی بائی 4 ہوگا، اور پھر وہ 16 مائنس 21 ہوگا اینڈ آنسر ول بی 5. کیوں؟ کہ ہمارے پاس ملٹیپلیکیشن کی پاور یا پریسیڈنس پہلے زیادہ ہوتی ہے اینڈ دین اس کے بعد کم ہوتی. ان دا کوڈ اف یو فالو دا اسٹرکچر، تو ہمارے لیے ایک کوڈ ہم نے بنایا ہے بورڈ ماس. پہلے مطلب کہ بریکٹس ہوں گی، پھر آپ کے پاس جو رول ہے وہ فالو ہوگا. تو بی او ڈی ایم اے ایس بورڈ ماس، سب سے پہلے آپ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ رول فالو کرنے ہیں. اٹ مینس کہ سب سے پہلے آپ کی بریکٹس آئیں گی، پھر آپ کے پاس جو ساری ہیں اسی طریقے سے ڈویژن، اسی طریقے سے آپ کی ایم سے مراد ملٹیپلیکیشن، اور اسی طریقے سے آپ کی ایڈیشن اینڈ سبٹریکشن. سب سے پہلے آپ کے پاس پلس ہے اور ایڈیشن، مائنس، جمع، تفریق، ضرب، تقسیم اور جو اس کو ہم کہتے ہیں پرسنٹیج سائن، دیٹ واز گون ایز اے ماڈولس. یہ آپ کو ریمائنڈر ریٹرن کرے گا جو آپ کے پاس. ایک چھوٹا سا پروگرام ہم بنا رہے ہیں جمع، تفریق، ضرب، تقسیم کا، اور اس کے اندر ہم نے ویریبل ایک لیا 5، ویریبل 2 از ایکول ٹو 10. اگر ہم اس کو اندر جمع، تفریق، ضرب، تقسیم کر سکتے ہیں تو میں اسی کے لیے ایک پروگرام آپ کے لیے نوٹ پیڈ میں بنا دیتا ہوں. اب ایسے ڈریم ایور بھی یوز کر سکتے ہیں، دیٹ واز ناٹ اے بگ ایشو. آپ کوئی سا بھی ٹیکسٹ ایڈیٹر آپ استعمال کریں. سب سے پہلے میں تو کیونکہ ہمیشہ بتایا کہ سائٹ مینج کرتے ہیں، مینج سائٹس. میری پاس پی ایچ پی پریکٹس کی ایک سائٹ بنی ہوئی ہے اور ڈن. اس کے اندر دیکھیں کہ میں نے سرور ویریبل اینڈ ویریبل ڈیکوریشن کی بات کی ہوئی ہے ریمپ کے اندر، تو آئی کین سی اٹ ویل. سو اب میں پی ایچ پی کی ویب سائٹ پی ایچ پی کے بناتا ہوں اور اس کے اندر میں اس کی کوڈنگ استعمال کرتا ہوں. کوڈ کے اندر کنٹرول اے کیونکہ مجھے نہیں ضرورت ہے، میں اس کے اندر پی ایچ پی اس طریقے سے ہمیشہ یوز کرتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ ہمیشہ سے میں ویریبل ایک کرتا ہوں، ویریبل 1 از اکول ٹو
फॉर एग्जाम्पल मैं 14 लेता हूँ, और इसी तरीके से डॉलर साइन वेरिएबल 2 इज इक्वल टू 5 लेता हूँ, और डॉलर साइन रिजल्ट जो है मैं इसको डिक्लेयर करता हूँ। हमें पता है कि हमें इको के साथ डिस्प्ले करवाना है, और इसके अंदर मैं एक फंक्शन परफॉर्म करता हूँ, दिस प्रोग्राम विल डिस्प्ले द अरिथमेटिक फंक्शंस। तो ये मेरे पास इसकी स्क्रीन आ जाती है, मैं इसको सेव करता हूँ एस करके, एंड देन यूज अरिथमेटिक एंड डॉट पीएचपी। तो वी हैव यूज इट, एंड जस्ट अभी आप देखें कि मैं इसको कोड के ऊपर आके इसका लाइव सेक्शन करता हूँ, तो दिस प्रोग्राम विल डिस्प्ले द अरिथमेटिक फंक्शंस ओनली डिस्प्ले है। अब मेरा काम यह है कि मैं साथ साथ में आपको करने के लिए, हम एक वेरिएबल बनाते हैं, रिजल्ट बनाते हैं, हम इसके अंदर मैं एक वेरिएबल रिजल्ट का जो बना रहा हूं, रिजल्ट इज इक्वल टू वेरिएबल 1 प्लस वेरिएबल 2। अब मेरा काम यह है कि मैं इसको डिस्प्ले कर रहा हूं, द रिजल्ट द सम ऑफ द नंबर कर लें, द सम ऑफ द टू नंबर्स। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप द सम ऑफ द टू नंबर्स किस तरीके से करना चाहते हैं। अगर आप यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर द सम ऑफ द टू नंबर्स लिख के इक्वल करवा के इसकी वैल्यू को रिजल्ट करवाते हैं, तो ये कुछ इस तरीके से आपके सामने शो होगी। हमें अगर इसके आगे बी आर लगा देते तो ये नेक्स्ट लाइन पे आ जाता, ये भी हमें पता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जी दोनों पहले लिखे हुए नजर आए एंड देन हमारे पास आए, तो आप बहुत सिंपल, इसका आप पहले वेरिएबल 1 देते और फिर वेरिएबल 2 देते और इक्वल करके वेरिएबल रिजल्ट देते। इसको देखिएगा अब आपके सामने किस तरीके से रिजल्ट आएगा। अब देखेंगे कि उसने उसको, क्योंकि हमने बी आर नहीं लिया, आई जस्ट यूज इट हियर, ये जो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इसको डिस्प्ले करके देखना चाहते हैं। तो सिमिलरली वी हैव, अगर मैं इसी चीज को करना चाह रहा हूँ, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, अब मैं अगर जमा तफरीक द, आप फॉर एग्जाम्पल आई जस्ट यूज माइनस हियर, आप देखेंगे कि उसी तरीके से 14 में से 15 भी मुझे रिजल्ट भी दिखा देगा। जमा तफरीक फिर तकसीम, सिमिलरली वी हैव ऑल द ऑप्शंस आर देयर, मॉड्यूलस के अंदर आप उसका मॉड्यूलस, सो यू कैन यूज इट। अगर बिलफर्स्ट जैसे हम बात करते हैं, हमने ये बात की, अगर मैं यहाँ पे वेरिएबल 2 को फॉर एग्जाम्पल ए कर दूंगा, तो अब देखिएगा कि अब क्या रिजल्ट आएगा, सिर्फ आप समझाने के लिए। अब आपने देखा 14 प्लस ए इज इक्वल टू 14, उसने एरर इसको मार्किंग किया, लेकिन उसने ए को जमा भी नहीं किया। आपको पहले इसकी हालत में कन्वर्ट करना होगा एंड देन वी हैव टू फॉलो इट, यानी इसको कैरेक्टर कोड टू वो कन्वर्ट होगा इनटू इंटीजर फॉर्म एंड देन आपका जो है वो रिजल्ट है। अगर देखें मैं इसको इस तरह लिखता ए, तो अब देखें कि रिजल्ट क्या आता, आप देखें कि अब आपका अज्यूम्ड ए इन दिस थिंग अनडिफाइंड कॉन्स्टेंट है, इसके मुझे कोई कॉन्स्टेंट था, उसने एक एरर दे दी, लेकिन इससे नोटिस उसने एक और उसकी जगह पे प्रिंट जरूर करवाया। सो दीज आर द टू बेसिक थिंग्स विच यू कैन अंडरस्टैंड जब आप इसको करेंगे। इसी तरीके से हमारे पास ये आ चुका है रिजल्ट, मुख्तलिफ आपके पास आ जाएंगे। अब आते हैं कि रिलेशन ऑपरेटर्स, और रिलेशन ऑपरेटर्स आर ऑल्सो नोन एज कंपेरिजन ऑपरेटर्स, जिसका काम आपकी वैल्यूज को करना, चेक करना, ये बहुत ज्यादा यूज होंगे। जैसे आपने यूजर नेम चेक करवाना है, पासवर्ड चेक करवाना है, आपने देखना है कि ये उसके साथ है,
रेशियो के कंपेयर टू ऑफेंस एंड रिटर्न टू ऑफेंस, इसके में से वैल्यूज आपको जो ट्रू है और फॉल्स मिलती है, अगर आपके इसके साथ हैं तो वो आपके ऊपर फंक्शन परफॉर्म करेगा। इसमें यूज होता है वाइल में, लूप में यूज होता है, स्विच में यूज होता है, हर जगह पे यही चीज प्लान किए जाते हैं। इक्वल टू दो दफा साइन लगाना है, इक्वल का मतलब असाइनमेंट ऑपरेटर होता है, डबल इक्वल का मतलब इक्वल टू होता है, ट्रिपल इक्वल का मतलब आइडेंटिकल होता है। इसका मतलब ये है कि ना सिर्फ उसकी वैल्यू बराबर होनी चाहिए बल्कि उसकी टाइप भी बराबर होनी चाहिए। नॉट इक्वल टू इसको दोनों देखने के लिए है। इफ द फर्स्ट ऑपरेंड इज नॉट इक्वल टू द सेकंड ऑपरेंड, इफ द फर्स्ट ऑपरेंड इज नॉट इक्वल टू द सेकंड ऑपरेंड, इससे फर्क क्या है? दोनों साइंस है, आप दोनों से यूज करते हैं। नॉट आइडेंटिकल, लेस देन इक्वल, ग्रेटर देन, इस तरह आपके पास एक पूरी इसकी लिस्ट मौजूद है। अब वो कहते हैं कि 10 इज इक्वल टू 10, ये बिल्कुल एक डिफरेंट है। अब मैं इसको लिख लेता हूँ, अब यही वाला प्रोग्राम चलाते हैं। तो लेट्स सपोज इसको हम जरा वैल्यू को 20 कर देते हैं। अब यहां पे आपको समझ आएगी, इफ 10 इज इक्वल टू 10, तो इको करें बोथ numbers are equal, else में करें इको both numbers are different, ठीक है। अब इसको हम चलाते हैं, लाइव व्यू करते हैं इसका। यू हैव both numbers are equal, obviously both numbers are equal। अब इसको लेने से पहले अगर हम इको करवा लें तो ये जो इसकी मुसीबत है ये नेक्स्ट लाइन के ऊपर हमारे पास आ रहा है, ये खत्म हो गया। सो वी हैव टू शो दिस थिंग, यू कैन सी इट वेरी वेल, ये बोथ सॉरी इसलिए ये कि ये डबल कोट्स के अंदर हमने लिख लिया, ये एरर्स आप देख लिया करें, बोथ नंबर आर इक्वल। लेकिन देखा जाए तो ये इक्वल है लेकिन क्या ये आइडेंटिकल भी है? इक्वल एक और लगाते हैं, अब आप देखिएगा क्या आंसर क्या, नो दे आर डिफरेंट, क्योंकि अगर 10 और 10 को वैल्यू को मैच करवा रहे हैं तो वो दोनों ठीक है, लेकिन क्या उनकी टाइप भी सेम है? तो 3 इक्वल आपको बताएगा कि नहीं है, इसकी टाइप डिफरेंट है, किसी का डिफरेंस इतना है, लेस देन ग्रेटर देन का आपको मेरे ख्याल में इलम है, सिर्फ इक्वल इक्वल और आइडेंटिकल का आपको जरा समझने की जरूरत है। बाकी लेस देन का आपको पता है कि नंबर इज लेस देन 10, नंबर इज लेस देन 11, इसकी किसी ग्रेटर देन, नॉट इक्वल देन, आपको उसके मुताबिक ये टू और ऑफ देगा। आइडेंटिकल की एग्जांपल मैंने आपके सामने दी ताकि आपको ये आंसर मिल जाए। अब इसे एक छोटा सा प्रोग्राम है, ये मॉड्यूलस का साथ है, एंड साइन, एंड में ध्यान रखना ये होता है कि दोनों जो आपका एक्सप्रेशन है वो ट्रू होने चाहिए, और एल्स के अंदर सॉरी और के अंदर दोनों में से एक भी ट्रू है तो वो ट्रू है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल ये एक लीप ईयर का प्रोग्राम है, इस लीप ईयर के प्रोग्राम के अंदर जो देखा जा रहा है कि लीप ईयर वो ईयर होता है जो हर 4 साल के बाद आता है, इसमें फरवरी का महीना जो होता है ये 29 दिन का होता है। अब उसके अंदर यही चीज है कि या तो वो 4 साल बाद आएगा, इसलिए हमने क्या किया कि जो भी ईयर आएगा उसका मॉड्यूल हमने 4 पे लिया, अगर वो इक्वल टू 0 है एंड अगर वो 100 साल हो चुके हैं और वो नॉट इक्वल टू 0 है, दोनों शर्तें जरूरी हैं, एक तो उसका 4 साल 4 के ऊपर डिवाइड होना और दूसरा 100 के ऊपर भी डिवाइड होना ताकि उस सदी के अंदर देखा जा सके। इसकी वजह यह है कि जब सन इसके रिवॉल्व करता है, जमीन थोड़ी गिर्द घूमती है, तो उसमें वो एक चंद फ्रैक्शन का फर्क होता है, वो सदी के एंड के ऊपर भी देखा जाता है और उसके ऊपर भी देखा जाता है, इसलिए हमने दोनों चीजें देखनी होती है। आपने उसके ऊपर डिवाइड करना है, जैसे अगर हम इसके ऊपर इक्वल टू वाई अगर हम इसको डिवाइड करें तो क्या ये लीप ईयर है, ये सब चीज, और अगर आपके पास और या हम उसको 400 पे तकसीम कर दे और वो आ जाए तो वो लीप ईयर होगा, अदरवाइज वो लीप ईयर नहीं। तो अगर आप इस प्रोग्राम को बना लें तो आपके लिए एक अंडरस्टैंडिंग होगी, इज नॉट अ लीप ईयर, वो आपको लीप ईयर दिखा देगा एंड ऑपरेटर के साथ। लॉजिकल ऑपरेटर्स क्या होते हैं? अ लॉजिकल ऑपरेटर इनेबल टू कंबाइन टू और मोर एक्सप्रेशन इन अ कंडीशन, द ऑपरेंड्स आर फर्स्ट कन्वर्टेड टू बोल एंड देन कन्वर्टेड इनटू द रिजल्ट। जैसे कि एंड है, एंड के लिए हम डबल एंड लेते हैं, डबल एंड साइन भी ले सकते हैं और एंड भी लिख सकते हैं, बोथ आ गया। और के लिए हम और भी लिख सकते हैं, दो दफा खड़ी लाइन इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्स और रिटर्न टू इफ आइदर एक्सप्रेशन वन और एक्सप्रेशन टू,
इसे पूछिए आप अपने आपको देगा जब दोनों इसी हिसाब से, बट नॉट बोथ, अगर दोनों होंगे तो आंसर नहीं देगा। नॉट का मतलब आपको पता है कि ये नॉट ही है। अब फॉर एग्जाम्पल अब मैं यहां पे नॉट लगा देता हूं, इफ नॉट ए, इसका मतलब क्या है कि लेट्स सपोज यहां पे नॉट ए, अब मैं फॉर एग्जाम्पल एक वेरिएबल बनाता हूं ए के नाम से और मैं उसको क्या करता हूं, मैं उसको ट्रू कर देता हूं। अब देखिएगा आंसर क्या, नो आर डिफरेंट, क्यों नॉट हो गया, ट्रू था नॉट आएगा तो ये होगा, और अगर ये मैं फॉल्स कर दूंगा तो ये उसका उल्ट चलाएगा। क्योंकि वो फॉल्स था, फॉल्स को उसने नेगेटिव किया ट्रू, जब वो ट्रू हुआ तब ये स्टेटमेंट चलेगी। इसका पहला पार्ट तो ट्रू पे ही चलना है और एल्स वाला पार्ट आपके हमेशा नेगेटिव पे चलना है। सो दिस वे कि आप उसको उल्ट कर सकते, आप उसके साथ चेकिंग कर सकते हैं। जैसे ये परसेंटेज का साइन है तो परसेंटेज इक्वल टू 70, ईयर इज इक्वल टू 2001%। अब आप ये दोनों चीजें चेक करें, अगर वो परसेंटेज उसकी ग्रेटर देन 60 है एंड ईयर इज इक्वल टू 2003, दोनों कंडीशन चेक होंगे तब वो एलिजिबल है, अदरवाइज वो एलिजिबल नहीं। ये छोटे से प्रोग्राम्स हैं इनके साथ आपका कोर्स नेक्स्ट है, जैसे कि इफ डे 1 इज इक्वल टू सैटरडे और डे 1 इज इक्वल टू संडे, तो दोनों दिन भी हॉलीडे है, इस तरह की कंडीशन आएगी तो आपने और लगाना है, और जिसमें आपके पास हो बाकी वर्किंग डे है। और इसमें फॉर एग्जाम्पल 10 दिन पाकिस्तान की छुट्टियां हैं, जैसे कि 14 अगस्त की छुट्टी है और डे 1 इज इक्वल टू 14th अगस्त, तो आपको वो सारे प्रश्न जो है इस तरीके से लगाना है। बिट वाइज ऑपरेटर्स, बिट वाइज ऑपरेटर्स ऑन द बिट वाइज रिप्रेजेंटेशन ऑफ देयर ऑपरेंड्स आर सिमिलर टू द लॉजिकल ऑपरेटर्स, जिस तरह हमने एंड और की बात की बिल्कुल सेम बिट वाइज वही, लेकिन करते क्या है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप कंपेयर टू बिट्स हैं एंड सेट द रिजल्ट टू 1, बोथ बिट्स आर 1, अगर दोनों बिट्स 1 है तो अदरवाइज वो उसको 0 कर देंगे। और के अंदर क्या होगा, कंपेयर टू बिट्स एंड सेट द रिजल्ट टू 1, आइदर ऑफ द बिट्स आर 1 एंड 0 फॉर द अदरवाइज। एक्सक्लूसिव और कंपेयर टू बिट्स एंड सेट द बिट टू 1 इफ द बिट्स आर डिफरेंट एंड 0 अदरवाइज। इसी तरह से कॉम्प्लीमेंट है, वो पोल्ड कर देता है 0 को 1, 1 को 0 कर देता है। डबल शिफ्ट का क्या करता है कि जितनी आपने बिट्स बताई उनको आगे शिफ्ट कर देता है। तो वी हैव दिस, अगर इसका आंसर देखना, अगर हमारे पास एक्स और वाई है 1 1, तो एक्स एंड वाई 1 होगा, एक्स और वाई 1 होगा, एक्स का डैश क्या होगा 0, क्योंकि 1 है तो ये 0 हो जाएगा, अगर ये 0 होता तो 1 हो जाएगा, जैसे ये 0 है तो ये 1 है। अगर 1 और 0 हो तो एक्स एंड वाई में से 0 होगा, 0 1 हो तब भी 0 होगा, एक्स एंड वाई से उसी 1 होगा जब दोनों 1 होंगे, जबकि एक्स और वाई में अगर एक भी 1 है तो वो तीनों जगह पे 1 है, 1 1 1 है, 1 0 1 है, 1 0 1 1 है, 0 0 होगा, तो वो एक्स और वाई आपको समझ आ गया। एक्स एक्सक्लूसिव वाई क्या होगा कि अगर दोनों 1 1 है तब भी 0 है, दोनों 0 0 है तब भी 0, 1 0 हो या 0 1 हो तो वो 1 होगा, इसके एक्सक्लूसिव वाई पे। ये छोटा सा प्रोग्राम बनाया हुआ है, आप इनको देख लीजिए, हमने एक्स इक्वल 50 लिया, एक्स वाई इक्वल 50 लिया, एक्स एंड वाई देखें दोनों इक्वल नहीं है, आंसर विल नॉट बी ट्रू, एक्स और वाई बिल्कुल ट्रू। इस तरीके से आपने सारी इंफॉर्मेशन का इसको छोटा सा प्रोग्राम था, आप इसका रिजल्ट देखें, एक्स एंड वाई इक्वल टू 0, एक्स और वाई इक्वल 55, एक्स एंड वाई वो तो आपके उसके मुताबिक प्रकार करेंगे। असाइनमेंट ऑपरेशन का मतलब ये होता है कि इक्वल होता है, डबल इक्वल साइन यूज टू रिलेशन ऑपरेटर होता है। इक्वल का मतलब है कि जो आपकी राइट साइड पर वैल्यू उसको लेफ्ट साइड के ऊपर जो ऑपरेंड है उससे आप ट्रांसफर कर उसकी वैल्यू। द वैल्यू ऑफ एक्सप्रेशन टू इज असाइन टू द वेरिएबल इन एक्सप्रेशन 1, द ऑपरेंड ऑन द लेफ्ट एंड द साइड ऑफ द ऑपरेशन लाइक दिस। इसमें हमारे पास कई तरह से है, प्लस इज इक्वल टू, माइनस इज इक्वल टू, यानी इसका मतलब होगा कि ए इज, अगर आप जो लिखते हैं मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि लेट्स सपोज हम वेरिएबल 1 दें, अगर वेरिएबल 1 प्लस इज इक्वल टू 1, जैसे कि यहां दिया हुआ देखें जरा, तो अब देखिएगा किसका मतलब क्या है, इसको इक्वल करवाते हैं,
इको, और इको में आंसर, इसको मैं डॉलर साइन वेरिएबल वन कर देता हूँ और इसको मैं कोट्स, वेरिएबल वन देखिएगा 14 है, इट शुड बी ऑन 15। इस वेरिएबल वन का मतलब यही है, या आप इसको 5 दे सकते हैं, कि ये इज जस्ट लाइक दिस है। इसका मतलब वेरिएबल वन इज इक्वल टू वेरिएबल वन प्लस 5। यू कैन राइट इट हियर। अब सिर्फ आपकी मकसद है कि आप कोड को किस तरीके से कंबाइन करते हैं, मल्टीप्लाई भी इस तरीके से, डिवीजन भी इस तरीके से। आप इसको इस फॉर्म में लिख लें या इस फॉर्म में लिख लें, बोथ आर द इक्वल। इसी तरीके से मॉडुलस डॉट डॉट इक्वल कंकैटिनेशन के लिए आता है। अगर आपने दो सिंटैक्सेस को इकट्ठा करना हो तो फिर डॉट इक्वल है। ये आगे जाके जब हम MySQL की कमांड इस्तेमाल करेंगे और वो बहुत लंबी हो जाती है, तब हम डॉट इक्वल का बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। तो डॉट इक्वल कंकैटिनेट्स अ डॉलर साइन डी एंड डॉलर साइन ए एंड असाइन इट टू रिजल्ट टू द डॉलर साइन। सिमिलरली वी हैव अ 36 एंड देन वी कैन यूज द सेम, जो जमा तफरीक जरब तकसीम आपने बनाया सेम वन है, इसमें कोई फर्क नहीं है। यू कैन आंसर दैट सेम। इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स, इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स ऑपरेट ओनली ऑन वेरिएबल्स, बिल्कुल वही वाली बात। और ये हम कहाँ यूज करते हैं, फॉर लूप में, डू में, व्हाइल में, व्हाइल में, ऐसे आई प्लस प्लस होता है, प्लस प्लस ए, बट डॉलर साइन आपने नहीं भूलना, बाकी सब वही है जो पीछे आप पढ़ते हैं। प्लस प्लस ए हो उसका मतलब ये होता है कि आपने पहले जमा करना है एंड देन उसको डिस्प्ले करवाना है। अगर मैं फॉर एग्जांपल एक पोस्ट और प्री के हवाले से बात करूं, मैं एक न्यू फाइल बनाता हूँ, न्यू पीएचपी की, फॉर एग्जाम्पल मैं एक डॉलर साइन ए लेता हूँ और इसके अंदर मैं 7 करता हूँ सिर्फ आपको समझाने के लिए। अब देखिएगा कि इको द रिजल्ट ऑफ द वेरिएबल यूजिंग प्री, आप प्री का मतलब है कि पहले आप कर रहे हैं एंड पोस्ट का मतलब है कि बाद में आपने लगा रहे हैं, प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर। इसको मैंने किया, मैं कंकेटिनेट कर रहा हूं, अब मैं प्लस प्लस ए लिख रहा हूं। जस्ट इसको सेव करें, इंक्रीमेंट ऑपरेटर्स, इसको ये कर। फर्क क्या है अब देखिएगा, मैं 3 दफा कर रहा हूं। अब मुझे अगर आप आंसर की बात करें, इसमें आंसर क्या है और इसमें आंसर क्या है, सो अगर आपका आंसर ये है कि 8 8 आएगा तो ये गलत है। अब जरा देखें, इसका आंसर है 8 8 10, 8 8 10। ऑब्वियसली इट्स वेरी सिंपल लॉजिक। बात देखें कि जब ये आ रहा है, इसको मैं इको करवाऊं ताकि आपको सीधी लाइन देखी जा सके। प्री का मतलब ये होता है कि पहले वो जमा होगा और फिर वो डिस्प्ले होगा। अगर आप इसका रिजल्ट देखते हैं, जैसे तो यहाँ पे देखिएगा बहुत क्लियरली, इसका मतलब ये था, इस लाइन का इसका ये था कि आपने डॉलर साइन ए इज इक्वल टू डॉलर साइन ए प्लस 1 किया। ये तो लाइन आपको समझ आती है, लेकिन फर्क क्या है, अगर आपने पहले प्लस प्लस लगाया तो पहले वो जमा होगा एंड देन उसकी वैल्यू उसको साइन होगी जो आपने ये वेरिएबल दिया है, और अगर आपने ए प्लस प्लस किया है तो पहले वो साइन हो जाएगी एंड देन उसके बाद जमा होगा। यहाँ पे केस में पहले जमा था, उसने इसको 7 प्लस 1 किया तो 8 हो गया। इस केस में 8 इसलिए था कि इसने पहले उसको साइन कर दिया, वो 8 उसकी तरफ चला गया, इसने डिस्प्ले करवा दिया एंड देन प्लस किया, तो ये 9 हो गया। 9 हुआ ना, लेकिन डिस्प्ले नहीं हुआ क्योंकि वो डिस्प्ले तो उसने कर दिया, डिस्प्ले तो वो पहले करेगा ना, बाद में जमा करेगा, साइन पहले होगा
जमा बाद में होगा, ए प्लस प्लस की सूरत में, और प्लस प्लस ए की सूरत में पहले जमा होगा और फिर डिस्प्ले होगा। अब इसकी वैल्यू उसके बाद अगर आप इसको डिस्प्ले करवा के देखते हैं, जैसे यही लाइन अगर आप करते हैं ताकि आपको समझ आ जाए, मैं इसको करता हूं ताकि आपको समझाऊं, ये करने से पहले और मैं यहां से इंक्रीमेंट हटा रहा हूं ये, अब आप देखेंगे कि 8 8 9 10 है, 8 8 9 10 है। इस सूरत में उसने जमा पहले से डिस्प्ले करवाया, आपने जमा किया और उसी को हमने नीचे डिस्प्ले किया, फिर 9 हो चुका है, 9 में ये पहले जमा हो रहा है एंड देन साइन। तो दिस इज अ वेरी ट्रिकी थिंग, यू कैन अंडरस्टैंड कि आपकी कोई अगर पहले कंसेप्ट में मिसिंग है तो ये आप इसको कर। सिमिलरली इधर नेगेटिव इम्पैक्ट इज ये, पहले माइनस माइनस लिखेंगे तब क्या होगा और उसके बाद क्या होगा। सो वी हैव द आंसर इज हियर, यू कैन अंडरस्टैंड इट वेरी वेल। तो आपने इसी तरीके से लूप के अंदर भी इसको लगाना है, क्योंकि अभी हमने लूप को डिस्कशन नहीं की है, तो मैं चाह रहा हूँ कि इसके हिसाब से हम बात नहीं करें। अब हम जाते हैं स्ट्रिंग ऑपरेटर्स की तरफ। इसमें दो ऑपरेटर्स हैं, कंकैटिनेशन के लिए इशारिया के लिए और उसके बाद इशारिया इक्वल के बाद। अगर आपने उसके अंदर दो डिस्प्ले या कनेक्शन और आपने नाम और उसके साथ लेना है वेलकम टू कैंट, तो दोनों स्ट्रिंग को लगातार लीजिए, दोनों को कंकैटिनेट कर दिए, देन द आंसर विल बी वेलकम योर फ्रेंड्स। और हमें इसी तरीके से कंकैटिनेट ही करते रहना है, और जिस तरह अभी भी हमने बहुत सारी देखा होगा कि यहाँ पे हमने कंकैटिनेशन ऑपरेटर यूज किया है, तो आई डोंट थिंक सो कि हमें इसको लिखने की जरूरत है, क्योंकि हमने इसको ऑलरेडी इस तरह बहुत सारे प्रोग्राम्स में यूज कर रहे थे। अब आते हैं कंडीशनल और टर्नरी ऑपरेटर्स की तरफ। अ कंडीशनल ऑपरेटर इज एन अल्टरनेटिव ऑफ द इफ एंड ऑल, इफ एल्स का अगेंस्ट है। इसमें ये होता है कि अगर ये पहला आंसर ठीक है, ट्रू है, तो ये वाली एक्सप्रेशन चलेगा, और अगर आपका ये आंसर गलत है तो ये वाला आपके पास चलेगा, क्योंकि फिर अभी हमने एक्सप्रेशन नहीं देखे, लेकिन सिर्फ आपको ऑपरेटर से बातचीत करेंगे। टर्निंग टर्निंग के लिए हमारे पास क्वेश्चन मार्क यूज होता है। तो टर्निंग ऑपरेटर की एग्जांपल है कि ए इज लेस देन 16, अगर लेस देन 16 तो वो चाइल्ड प्रिंट करेगा, और एज इज लेस देन अबव, मतलब अबव 16 है तो फिर वो एडल्ट प्रिंट कराएगा। लेकिन क्योंकि अभी हमने इफ एल्स को कम्प्लीटली नहीं देखा, तो आई विल नॉट यूज इट हियर। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट में जब 6 7 पे करेंगे तो हम इफ एल्स को देखेंगे, तब हम इसको टर्नरी वहां पे अप्लाई कर देंगे। अब प्रेसिडेंस क्या है जी, 1 जमा 2 मल्टीप्लाई बाई 3, 1 जमा 2 ब्रैकेटों के अंदर, तो पहले कौन सा हल होगा कौन सा बाद में होगा, मैथ में इसका पहले से प्री डिफाइंड प्रेसिडेंस है। यूनरी हमेशा सबसे पहले होगा, प्लस प्लस की पावर सबसे ऊपर है, उसके बाद हाईएस्ट प्रेसिडेंस किसकी है, मल्टीप्लीकेशन डिवीजन और आपकी मॉडुलस की, लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट टू राइट के मतलब के भी पहले मल्टीप्लाई फिर अगर एक ही रफ में आपने दिए हुए तो पहले मल्टीप्लाई होगा फिर डिवीजन होगी और फिर मॉडुलस होगा, जमा तफरीक ज़रब इसी तरीके से, एड एडिशन, फिर आपके रिलेशनल, और फिर आपकी ये सारे के सारे पावर जो है वो इसके साथ आते हैं, और आपने इसके हिसाब से करना है तो देन वी हैव टू परफॉर्म। सो दिस इज द एंड ऑफ योर सेशन नंबर 6। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। थैंक यू वेरी मच।